प्यारे से दोस्तों, बहुत कोशिश कर रहा हूं आपसे लाइव जुड़ने के लिए, लेकिन ब्रांचेज ऑफ साइन का जो मैं टॉपिक वीडियो देना चाह रहा था लाइव क्लास में, आज साउंड की दिक्कत आ रही है। काफी देर से आप भी परेशान हैं, पर मुझे लग रहा है कि आज क्लास नहीं हो पाएगी। प्यारे दोस्तों, बिल्कुल हताश निराश नहीं होंगे। तकनीकी क्या समस्या आ रही है मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, साउंड आप तक नहीं पहुंच रही। कल मैं लाइव आया था, कल तो सारा कुछ ओके था। तो टेक्नोलॉजी की जो तकनीकी दिक्कत है वो मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। आप बिल्कुल परेशान ना होइए, आज लाइव क्लास में अब नहीं दूंगा, माने क्योंकि साउंड की दिक्कत है। ठीक है, हिम्मत ना हारे, बिल्कुल भी यही अपडेट देना था। आप तब तक अपनी ब्रांचेज ऑफ साइंस को और अपडेट कर लीजिए, और मैं कोशिश करूंगा कि ब्रांचेज ऑफ साइंस का रिकॉर्डेड वीडियो आपको दे दूं आपकी तैयारी के लिए, या जो ब्लॉग मैंने डाल रखा है उसके लिंक मैं कम्युनिटी सेक्शन पे भी डाल दूंगा। आप उसको बेहतर तैयारी करें, और कल इसी समय फिर से लाइव आऊंगा और यही बात बतानी थी। परेशान आप नहीं होंगे, ठीक है ना। थैंक यू।